हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फरहान नर्सिंग में आपका एक बार फिर से स्वागत है। चलिए मैं आज एक ऐसे बच्चे के बारे में बताता हूं जो कि काफ़ी नाजुक है। अब मैं यहां से वीडियो को शुरुआत करता हूं। ये रहा बच्चा, देख सकते हैं। और मैं यहां पे वार्मर को ऑन किया। वार्मर के ऑन करने के बाद मैं बच्चा को आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। पहले बच्चे का आप कंडीशन देखिए, बच्चे का कंडीशन क्या है। इसके बाद मैं फिर आगे बताता हूँ आपको। तो जैसा कि आपने देखा कि बच्चे का कंडीशन काफ़ी ख़राब है। बच्चे का हाथ में दो किट लगा हुआ है और एक 3 वे भी लगा हुआ है। अब मैं आपको इधर लेके चलता हूँ वेंटिलेटर की तरफ, जो कि देख रहे हैं कि बच्चा वेंटिलेटर पे है। आप लोग को भी ये पता होगा कि वेंटिलेटर बच्चा को तब लगता है जब बच्चा काफ़ी सीरियस हो और अपने से सांस नहीं ले पा रहा हो, तब बच्चा को वेंटिलेटर लगता है। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे 3 सीरीज पंप रखा हुआ है। सीरीज पंप को इन्फ्यूजन भी बोला जाता है, इन्फ्यूजन पंप। और आप जानते हैं कि बच्चों में ज़्यादातर इन्फ्यूजन पंप का ही इस्तेमाल होता है मेडिसिन देने के लिए। अब मैं आगे आपको लेकर चलता हूँ। एक अम्बू बैग है मेरे हाथ में। अम्बू बैग यहाँ होना भी ज़रूरी था, क्योंकि यहाँ पे वेंटिलेटर चल रहा है और बच्चा जब इंट्यूबेट होता है तो वो ज़रूरी है। ये रहा इसका मॉनिटर भी इसका अच्छा खासा है। 96 का SpO2 था, 163 पल्स था। ये रहा आपके सामने वेंटिलेटर का स्क्रीन। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, इस बच्चे के बारे में आगे बताता हूँ ये बच्चे के बारे में क्या क्या दिक्कत है, क्या हो रहा है इसे। तो सबसे पहले आप देखें कि इस बच्चे का परेशानी ये था कि इसे सांस लेने में दिक्कत था। बच्चा का एक्टिविटी एकदम नहीं था। बच्चा काफ़ी कमज़ोर था। बच्चा 9.5 kg का है। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ। आप ये देख सकते हैं कि वार्मर किस तरह दिख रहा है आपको, और इधर मॉनिटर भी दिख रहा होगा। इसके बाद मैं वार्मर को ऑन कर रहा हूँ। ऑन करने के बाद आप देख सकते हैं वार्मर का व्यूज कैसा है। बच्चे को दूर से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं आपको। अब ये रहा सामने बच्चे का व्यू, देखिए किस तरह है। सामने आप देख रहे हैं 3 इन्फ्यूज पंप लगा हुआ है। सभी मेडिसिन लगे हुए हैं, किसी में डेक्स्ट्रोज, किसी में एंटीबायोटिक लगा हुआ है, किसी में डोपामिन चल रहा है। तो मैं अब आपको वीडियो में आगे लेके चलता हूँ, आप मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। अब मैं यहाँ से आपको दिखाना चाहूँगा कि बच्चे का व्यू किस तरह है। बच्चे का मैं कंप्लेन बता रहा था। बच्चे का कंप्लेन ये था कि बच्चा सांस नहीं ले पा रहा था और बच्चा काफ़ी दिक्कत में था। बच्चा का कुछ भी एक्टिविटी भी नहीं था। अब मैं आपको ये वेंटिलेटर जो देख रहे हैं मेरे सामने, इसको मैं थोड़ा साइड से दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि किस तरह व्यू आ रहा है। तो मैं आप बताना चाहूँगा कि आप मेरे वीडियो में इतना मैं अभी आपको जो बताया, इसमें आप क्या क्या मुझसे सीखे, और अगर कुछ मुझसे गलती भी हुई हो तो आप कमेंट के द्वारा मुझे बता सकते हैं। और ये रहा बच्चे को जो लगा हुआ है NG ट्यूब। आप लोग भी ये पता होगा कि NG ट्यूब बच्चे को तब लगाया जाता है जब बच्चा खुद से फीडिंग नहीं ले पाता है।